जी सर जी। हाँ भाई साहब, क्या है, गाड़ी बंद करो, साइड पर लगाओ। जी सर। आपकी गाड़ी के डॉक्यूमेंट चेक करेंगे हम। हाँ सर। खोलो ये बारी खोलो, डॉक्यूमेंट चेक करेंगे आपके और प्रेशर हम चेक करेंगे। आपकी गाड़ी का प्रेशर हम तो लगाया हुआ। इसका चलान होगा आपको। जी सर। अभी हम इसका ये चलान करेंगे। सर बंद आप भाई आप करते चलान तो आपको होगा। सर गलती हो गई बस। थोड़ी बात है, यहाँ गलती थोड़ी नहीं जाएगी। आपको यहाँ पे चलान होना ही होना है। सर बस काट दूंगा, अब एक बार माफ कर दो सर। आप इधर इसकी पेमेंट करोगे कि बाद में करोगे? ऑनलाइन सर एक बार माफी दो, बस मैं निकाल दूंगा बात इससे। नहीं होती है, निकालो तो भी अभी इसको निकालेंगे पूरा। सर मैं खुद निकाल दूंगा अब यहाँ से। पास प्रेशर हमने भी आप थोड़ा काम करो, अपना लाइसेंस है ना आपके पास, लाइसेंस निकालो और आपने प्रेशर ऑन लगाया, इसका आपको चलान। यार एक बार तो माफ कर दो, अब दोबारा नहीं लगाऊंगा। ऑनलाइन से घर जाके मैं काट दूंगा। चलान ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन होगा। निकालो, अब लाइसेंस दिखा दो, लाइसेंस निकालो आप। सर एक बार माफ कर दो आप सर, मैं काट। पहले मैंने बोला आपको डीएल निकालो, आपको चलान तो आपको होगा, वो तो हम भी माफ करेंगे। चलान होगा, डीएल दो आपको, डीएल कार्ड दिखाओ मुझे, डीएल अपना। ये भी आपको अगर यहाँ पे पेमेंट करोगे ठीक है, तो मैं ऑनलाइन करूंगा, बाद में पेमेंट करनी पड़ेगी आपको। सर गलती है, मैं मानता हूँ सर। जल्दी वाली बात नहीं, लाओ डीएल लाओ। यहाँ पे ना 5000 का चालान हो गया मेरा, जो कि मैंने प्रेशर हारन लगाई थी। सर को मैंने बोला था यहाँ पे, सर मैं एक बार हारन निकाल दूंगा, बस मुझे यहाँ से छोड़ दो। सर बोल रहे नहीं बिल्कुल भी नहीं। ये देख रहे हो मैं, सर मैंने बोला था ना एक बार माफ कर दो। देखो भाई चालान हो गया, बहुत बुरी हालात हो गई आपकी बाइक की। यहाँ पे 5000 का चालान हो गया, यहाँ पे लाइसेंस, इस पे प्रेशर हारन पे, ये देख रहे हो बहुत बड़ी गलती। हाँ मैं निकालूंगा, ये देख रहे हो कैसी हालात होगी आपकी बाइक की। 5000 का चालान हो गया यहाँ पे। मैंने प्रेशर हारन लगाई थी, उसकी वजह से यार 5000 का चालान हो गया यहाँ पे। सर ने बिल्कुल भी नहीं माना, बोला कि भाई आपने प्रेशर हारन लगाई है, रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। ये देख रहे हो यहाँ पे 5000 का चालान हो गया, यहाँ पे 10,000 का चालान किया था सर ने। इसका भी होता है, बोल रहे हैं सेफ्टी गार्ड पर भी चालान हो जाएगा। अब इनसे मैंने रिक्वेस्ट की, मैंने कहा बस मैं खोल दूंगा, फिर भी 5000 का चालान कर दिया। बिल्कुल भी सर ने नहीं माना। अब ये खोल देना। हाँ सर मैं खोल दूंगा, देख चालान कर दिया मेरा यहाँ पे। अब क्या करूं मैं, बहुत बुरी हालात होगी, इसीलिए रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। आप बोलते हो ना ट्रैफिक वाले, सर गलती है, गलती मेरी थी इसलिए चालान कर दिया, वरना नहीं चालान कर देते।